गाइज आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला होगा गाइज यदि आप भी एमआई का मोबाइल यूज़ करते हैं और गाइज आपके एमआई के मोबाइल में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको शो कर रही है। मीन्स गाइज आपके एमआई के मोबाइल में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है या फिर गाइज आप किसी को भी कॉल कर रहे हैं तो वहाँ पर भी गाइज आपको साउंड की प्रॉब्लम शो कर रही है। तो यदि गाइज आपको भी कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम शो कर रही है तो गाइज आप इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे कर सकते हैं। तो गाइज अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइज सब्सक्राइब कर लीजिए और गाइज बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस करके और पर सेट कर लेना, जिससे कि गाइज आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो गाइज वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करते हुए आ जाना होता है। नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करते हुए आने पर गाइज आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो करेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो गाइज आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे गाइज आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर गाइज आपके जो ये तीनों जो ऑप्शन है साउंड वाले, इन तीनों ऑप्शंस को यहाँ पर गाइज फुल कर लेना होता है। तो यहाँ पर देखिए ये कम ज़्यादा होंगे तो गाइज आपको इससे फुल कर लेना होता है। तो यहाँ पर गाइज मैं इसे फुल कर लेता हूँ। फुल करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपका ये जो साउंड पर वाला प्रॉब्लम है वो तो यहाँ से तो फिक्स है, पर यदि गाइज फिर भी गाइज आपको ये प्रॉब्लम शो कर रही है तो इसके लिए गाइज आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद ऊपर के नोटिफिकेशन बार को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर म्यूट वाला एक ऑप्शन शो करेगा। तो गाइज आपको यहाँ पर देख लेना है कि ये जो म्यूट वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ पर आपका ऑन तो नहीं, तो यहाँ पर गाइज आपको इसे ऑफ कर लेना होता है। जैसे गाइज आप इसे ऑफ करेंगे तो शायद सपोज हो सकता है कि गाइज इस म्यूट वाले ऑप्शन की वजह से भी गाइज आपका जो यहाँ पर आपके एमआई के मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम शो कर रही हो गाइज। तो इस तरह से गाइज यदि गाइज आप भी अपने एमआई के मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम शो कर रही है तो गाइज कुछ इस टाइप से सॉल्व कर सकती है। पर यदि गाइज फिर भी आपकी प्रॉब्लम शो नहीं कर रही है, हो सकता है गाइज आपके सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम हो, तो गाइज आप उसे किसी भी दुकानदार के पास जाकर आप उसे सही करवा सकते हैं, क्योंकि गाइज सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम जो है वो अंदर से ठीक नहीं होगी। इसके लिए गाइज आपको इसे रिपेयरिंग वाले को देना होगा, जिससे कि गाइज आपका जो फ़ोन है वो रिपेयर करके गाइज आपको वापस दे देगा गाइज। तो इस तरह से गाइज यदि गाइज आप भी आपके भी एमआई के मोबाइल में यदि गाइज आपको साउंड की प्रॉब्लम शो कर रही है तो गाइज कुछ इस टाइप से अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं गाइज। तो उम्मीद करता हूँ गाइज आपको वीडियो चला हो, और वीडियो चला हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए गाइज, ताकि गाइज वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। थैंक यू गाइज।